Welcome to Deep Volt Lab, your electronics hub. तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। इस एलसीडी का प्रॉब्लम, इसका कार्ड ख़राब है और हमने इसे ओपन कर लिया है। तो चलिए आपको कार्ड चेंज करने का तरीका बताते हैं। सबसे पहले ये जो है इसके एलईडी लाइट के कनेक्शन है। ये इसका स्टैंडर्ड जैक आप देख सकते हैं, एलबीडीएस स्टैंडर्ड जैक। और ये रहा इसका कार्ड। ये स्पीकर वायर, ये आईआर सेंसर कीपैड जैक, ये इसका 12 वोल्ट सप्लाई और एलईडी कंट्रोल सर्किट का कनेक्शन। तो सबसे पहले हम, बहुत ही सिंपल तरीका है, बहुत आसान, कार्ड को ओपन करते हैं। हमें इसमें न्यू कार्ड नहीं लगाना, कस्टमर की रिक्वायरमेंट के मुताबिक सेकंड हैंड ही कार्ड लगाना है जिसमें सब कुछ ऑन हो। ये देख सकते हैं पहले जो कार्ड है वो TR 83 031। अभी जो हम कार्ड इस्तेमाल करने वाले हैं वो है TR 67 0 3। ये चाइना के यूनिवर्सल बोर्ड हैं, तकरीबन हर एक एलसीडी में इंस्टॉल हो जाते हैं। सिर्फ आपको इसके अंदर सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना है और आपका इसकी फिटिंग ज़रा लूज थी, इसलिए हमने इसके अंदर वायर का एक टुकड़ा रख दिया। ये अब तक। और सबसे ज़रूरी बात, ये यहाँ आप देख सकते हैं, ये जंपर, अगर ये जंपर यहाँ पर होगा तो 12 वोल्ट एलवीडीएस को जाएंगे। इस पर बकायदा मेंशन है 12 वोल्ट, 5 वोल्ट, 3.3 वोल्ट। तो ये इस वक्त 5 वोल्ट पर है। और एक और बात, ये आप देख सकते हैं, ये रेड वायर हमेशा सही जगह पर ही लगाना है। ये देख सकते हैं ये कनेक्शन यहाँ से मिस है और इसके एलवीडीएस पर भी ये कनेक्शन मिस है। तो हमेशा ये सीधा ही लगाएं। ये हमारा 12 वोल्ट सप्लाई और एलईडी कंट्रोल का जैक भी लग गया। ये हमारा सेंसर कंट्रोल जैक लग गया और ये हमारे स्पीकर के कनेक्शन। सिर्फ इतना सा काम। सबसे पहले हम चेक कर लेते हैं कि स्क्रीन अपनी जगह पर है। बिल्कुल। अब हम इसे एक बार ऑन करते हैं। तो ये देख सकते हैं आप, ये हमारी एलसीडी ऑन हो चुकी है। इसका कार्ड ही ख़राब था, लेकिन अभी इसमें सॉफ्टवेयर का इशू है, क्योंकि ये सेकंड हैंड कार्ड था। हमेशा ज़्यादातर कार्ड को रेजोल्यूशन सेट करना पड़ता है।
तो चलिए पहले हम इसे फिटिंग कर लेते हैं। हमने USB में इसका सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर लिया है। ये BMP फाइल होती है 4 MB की। आपको बस जस्ट कंप्यूटर से USB में सेंड करनी हो सके तो आपकी USB बिल्कुल खाली होनी चाहिए, ना कि उसमें और कोई डाटा होना चाहिए। कई बार डाटा होने की वजह से USB में सॉफ्टवेयर जो है LCD में वो इंस्टॉल नहीं होता है। हम USB इसमें इंस्टॉल करते हैं। तो ये आप देख सकते हैं हमारी USB इंस्टॉल हो चुकी है। अब हम इसे, या तो आप डायरेक्ट इसकी पावर निकालें तब भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो जाएगा, या मैनुअली भी आप कर सकते हैं। सबसे पहले हमें ऑप्शन, उसके बाद ये देखें सॉफ्टवेयर अपडेट, यहाँ पर आपको एंटर कर देना। ये देख सकते हैं हमारा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होना शुरू हो चुका है। ये भी देख सकते हैं लाइट इसकी ब्लिंक कर रही है। पहले सॉफ्टवेयर रेज, उसके बाद प्रोग्रामिंग। तो ये रहा हमारा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो चुका है, और आप देख सकते हैं कि हमारा रेजोल्यूशन बिल्कुल ओके हो चुका है। ये देख सकते हैं बिल्कुल ओके। ये देख सकते हैं। हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें। आपको